ग्राम मारूपुर मोगू काफ़ी तेज़ बारिश हो रही है आज, और ये काफ़ी रिमझिम काफ़ी तेज़ बारिश, और ये रास्ते पे भर के पानी चल रहा है। और इधर देख लो काफ़ी तेज़ पानी चल रहा है ठंडी के पास। और ये देखो दोस्तों कितनी स्पीड से देखो पानी चल रहा है, इधर काफ़ी तेज़ पानी चल रहा है, बहुत स्पीड से चल रहा है दोस्तों यहाँ पे पानी। ये नाला है, काफ़ी तेज़ स्पीड से पानी चल रहा है। और ये देखो कितनी, ये देखो काफ़ी तेज़ बारिश पड़ रही है। ये देखो दोस्तों काफ़ी तेज़ से बारिश पड़ रही है।